हेलो गाइस, मैं हूँ सोनिया और मैं आपको दिखाती हूँ कैलगरी में फर्स्ट स्नोफॉल। मैंने कभी अपनी लाइफ में स्नोफॉल नहीं देखा था और कभी सोचा भी नहीं था कि इतनी जल्दी ईयर में मुझे देखने को मिलेगा, लाइक अक्टूबर में ही। आज अक्टूबर 23 है और बाहर लाइक इट्स टोटली क्रेज़ी। सो चलो मैं दिखाती हूँ आपको फटाफट से। तो मैं अभी ऑफिस में हूँ और बाहर सब कुछ सफ़ेद हो चुका है, ऑलमोस्ट वाइट। तो बहुत अच्छा लग रहा है। सबकी गाड़ियाँ तो हो गई है खराब, सबकी गाड़ियों के आगे पूरी स्नो जम गई है। सो फ्रेंड्स, मुझे सैडी ने पिकअप कर लिया है। अब मैं जा रही हूँ घर पे और रास्ते में जो भी बेस्ट दिखेगा मैं आपको दिखाती हूँ। हम पहुंच गए घर। यहाँ रहते हैं हम। वो रहा सात्विक, सारा स्नो सूट वगैरह पहन के सब रेडी है। उसको अभी बाहर स्नो में खेलने जाना है अपने फ्रेंड्स के साथ। सो फ्रेंड्स, हम घर पहुंच गए हैं, अभी ऊपर जा रहे हैं। सात्विक तो पूरा रेडी है अभी स्नो में खेलने के लिए, तो ठीक है, देखती हूँ जाके उसको। तो फ्रेंड्स, मैं तो आ गई थी घर पे, पर मेरे फ्रेंड्स कह रहे हैं कि चलो थोड़ा सा एंजॉय करते हैं बाहर। उनकी भी आई थिंक फर्स्ट स्नो है, तो हम सब बहुत बहुत सुपर एक्साइटेड है। तो चलो अब दिखाते हैं आपको थोड़ा सा अपना, हम जहाँ पे रहते हैं हमारा जो पार्क है पूरा ग्रीन था कल तक और आज सारा का सारा वाइट हो गया है। तो चलो आपको लेके चलते हैं वहाँ पे। चलो सोनिया, आप स्नोमैन बनाओ अब। स्नोमैन बनाना नहीं आता यार मुझे। हेलो, यू वांट टू प्ले विद अस? कम। इतनी ठंड नहीं है, बस बर्फ दिख रही है, स्नो है। अभी से है, अभी आने वाली है, ये कुछ भी नहीं है, इट्स जस्ट द स्टार्ट। अभी दिसंबर जैन फेब में देखना क्या होगा। बंद करती हूँ। आप लोग देख के बताना प्लीज़ मुझे कैसी लगी आपको मेरी वीडियो, और बाय बाय।